है जो कि हमारे पास इको कराने के लिए आया है, और ये बच्चा पहले यशोदा हॉस्पिटल में गया था इको कराने के लिए। वहाँ पर इसकी इको नहीं हो पाई क्योंकि ये बच्चा बहुत हिल डुल रहा था, और इसको अभी हमने इकोकार्डियोग्राफी किया है और हमने देखा है कि इसके दिल में एक छेद है, और इस छेद का ऑपरेशन हो जाएगा और ये बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इनके डॉक्टर ने इस छेद के बारे में शक इसलिए जाहिर किया क्योंकि बच्चे को बार बार खांसी हो रही थी। इस बच्चे की उम्र जो है बहुत ज़्यादा नहीं है, कुल मिला के 11 साल का